फाइनली हमने कार सेल कर दिया है। दिस इज माय फर्स्ट कार। दे हैव पेड अस द एग्जैक्ट कोटेड अमाउंट। आज हम फिर से आ गए हैं कारवाना। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। ये हमारा कार है। इस कार को एस्टिमेशन किए थे 2 दिन पहले, कोटेशन दिया था 9500 का। पैसा ही पैसा होगा। मीनिंग करवा के वापस आए हैं इनको बेचने के लिए। कार हमें इनको बेचेंगे, लिफ्ट से ऊपर लेके ऊपर रख देते हैं। दिस इज माय फर्स्ट कार। सो दिस इज Toyota Camry XSE. Yeah, boy. It is a really good family car, family of 4 people. So ये अभी हमारा नंबर प्लेट निकाल रहे हैं। हमने कार सेल कर दिया है and they have actually paid us the exact quoted amount.